सहमा हुआ सा डरा डरा अपने दबे पांव, बिना कोई आवाज, चोरी छुपे झरोखों से नन्ही मासूम लेकिन उम्र दराज दो आंखें निकलकर चेहरे का रूप लेती है। सुबह की झुलसती नरम घास पर हीरे जैसी प्रतीत होती सूरज की कोमल किरण में। एक बात आधा कहते कहते रुक सा गया पवन, फिर कुछ सोचकर जैसे पेड़ों के सर को सहलाता हुआ गुजर गया। रात की ठंडी के बाद शरीर को सुकून देती है, मगर दीवारों के दूसरी तरफ के अंधेरे को चीर नहीं पाती ये हल्की रोशनी। याद आता है कि अभी भी यहाँ से बाहर जीवन की धारा बह रही है, फिर भी हाथों को बाहर निकालकर छूने का प्रयास, निष्फल प्रयास। शरीर में भीषण उत्ताप, कल रात का खाना वैसे का वैसा ही रखा हुआ है। दीवार पर लगी 10 साल पुरानी कैलेंडर को देखकर यह प्रतीत होता है अपने भ्रम में खोकर मैंने कई साल बिता दिया है। जहां तक दृष्टि की सीमा है, बस मुक्त आकाश और मुक्त पंछी, कैद अब बस कुछ ख्वाब हैं जिनका होना या ना होना अब लगभग समान ही है। कई रास्ते चलकर भी जीवन के शाम पर इतराने को कुछ नहीं। सोच की गंभीरता यूं के अंत के बाद भी अंतहीन लगती है। यूं ही कई ऋतु, कई मौसम मुझे बताए बगैर जा चुके होंगे, जो आज मुझे दिखाई देते हैं एक खूबसूरत प्रभात के संदेश के साथ। थकी आंखों में बहुत से अरमान हैं अभी भी। एक आखिरी बार सोना था माँ की गोद में। बस स्टॉप वाली उस लड़की से पूछना था मुझे देखकर हंसने का कारण। फिर से उस फुटपाथ के नीचे सोना था भूखे पेट एक बार, जैसा शुरू में इस शहर में आया था। एक बार शहर की आखिरी हिस्से में मौजूद उस रेडियो टावर के ऊपर चढ़ के शहर की भागती जीवन को देखना था। इन चहचहाती पंछियों को देखकर उस 5वीं क्लास की वो कविता याद आती है। आसमानी रंग का पंछी, आसमान से मिलता जुलता लगता हूँ। मुझे जाना है वहां जहां मैं मुझसा लगता हूँ। मुंह से दूर हवा की मस्ती में चूर बह रहा हूँ। मैं आसमानी रंग का पंछी, आसमान से मिलता जुलता लगता हूँ। मुझे जाना है वहां जहां मैं मुझसा लगता हूँ। फिर याद आती है वो पिस्तौल से बहे हुए कईयों के खून, वो हर साल का होली का रंग, बचपन की लुका छुपी और वो राजनीति की दांव पेच। खेल ही तो था, संगीत पर थिरकते पैर और कानून से आंख मिचोली खेलते हुए थके हुए से कदम। हम सच को झुठलाते और झूठ से इतराते, कई दशकों के भूख और एक क्षण की उत्तेजना। मदिरा के नशे में धुत वो साज सज्जाएं और रोज एक नए हसीन चेहरे। शौक था बस मांस के चिथड़ों को देखना और दर्द की भीषण कराहट सुनना और उस पर हंसना। याद आता है उस सुनवाई दिन की बातें। मेरा पाप प्रायश्चित योग्य नहीं है, वापस कर दो मेरी अपील, सुधर नहीं सकता मैं। अंधेरे का हाथ थामा हूं न जाने कब से। अचानक लोहे की सलाखों पर लकड़ी का प्रहार का शब्द और सिपाही का चेतावनी, तुम्हारा वक्त खत्म होने को है, तुम्हारे पास समय कम है। सोचता हूं समय कब था, कितना था और कहां था। आसमान पे इधर बादल घिर आए हैं और मेरे चेहरे को बूंदें छूकर मुझे जीने का एहसास दे जा रहे हैं।
और मेरी खिड़की हवा से हिल रही है, पत्थरों की दीवारों से टकराकर। काल कोठरी की दी उन अकेलापन के साथ जो सालों से मेरे हमराह हैं। कमरे में जलता हुआ एक दिया दिल मिला रही है बुझ जाने को। आखिरी इच्छा मिली थी अब की बार, पर जीवन तुझे चाहने की मोहलत मांग लिया था हमने। जीवन भर तुझसे भाग रहा था, आज तुझे इस छोटे से पल के लिए आभार जता रहा हूं। एक विनती है बस, मुझ अमानुष की कमी कभी महसूस ना करना। सुना है मृत्यु से पहले कुछ वक्त का दर्द, फिर एक पल के बाद आराम ही आराम। पीछे छूट जाती है जो हमेशा अधूरा कहलाता है उसके लिए, पर जीवन परी कभी भी थमती नहीं है किसी के लिए। तो मेरे हाथों जिनका खून हुआ है उनको भी थोड़ा सा दर्द हुआ होगा बस। उस तरह मेरे भी चेहरे पे काले कपड़े रस्सी से बांध दिए जाएंगे, फिर रस्सी का दबाव, फिर आंख और जीभ दोनों बाहर और शरीर सुन्न पड़ जाएगी, फिर आराम ही आराम। मैंने जो भी किया उसका मुझे कोई अफसोस नहीं है, क्योंकि अब कोई फायदा नहीं है। बेफायदे में ही अब तक आधी उम्र गुजर चुकी है। खैर, अब वक्त हो चला, झरोखा भी बंद और लौ बुझ गई। अब जीवन के प्रतीक सांस, तुझे भी अलविदा। जीवन रह गई बस, और अंधेरा ही अंधेरा। एक पल को पीछे मुड़कर आंख भर देखा उड़ती हुई पन्नों को, फिर इन आंखों को ना कोई उजाला ना कोई अंधेरा, सांझ ना सवेरा, बस बसी हुई है एक खामोशी और कमी मेरा